क्या आपके मोबाइल की भी आवाज़ अचानक से चली गई है? पहले मोबाइल की आवाज़ आ रही थी और अचानक से मोबाइल की आवाज़ आना बंद हो गई है, या फिर आपने सॉफ्टवेयर अपडेट किया या कुछ भी नहीं किया और अचानक से आपके मोबाइल की आवाज़ चली गई है। तो आज की वीडियो हम यही बताएंगे कैसे अपने मोबाइल की आवाज़ पहले की तरीके वापस ला सकते हैं। तो चलिए दोस्तों वीडियो स्टार्ट करते हैं। चैनल पहली बार चैनल सब्सक्राइब कर लिया एंड बेल आइकन दबा लें और वीडियो लास्ट तक जरूर देखें, तभी आप समझ सकते हैं कैसे अपने मोबाइल की आवाज़ पहले की तरीके वापस ला सकते हैं। अगर वीडियो आपने शुरू में देखा या आधी देखा तो आप नहीं सोच पाएंगे कैसे अपने मोबाइल की आवाज़ पहले की तरीके वापस ला सकते हैं। तो वीडियो लास्ट तक जरूर देखें और लास्ट की टिप सबसे इंपॉर्टेंट है। अगर शुरू की सारी ट्रिक काम नहीं करती तो लास्ट की ट्रिक 100% आपकी काम करेगी। तो चलिए तो वीडियो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले अपने वॉल्यूम चेक कर लें कि आपके मोबाइल की वॉल्यूम फुल है कि नहीं है। अक्सर क्या होता है वॉल्यूम भी लो होती है, इसकी वजह से भी आपके मोबाइल की आवाज़ स्लो हो सकती है या फिर नहीं आ सकती है। सबसे पहले अपने वॉल्यूम चेक कर लें। वॉल्यूम आपका फुल है, इस पर क्लिक करेंगे और यहाँ पर चेक कर लेंगे। आप चेक करेंगे यहाँ पर सब चीज़ें फुल हो आपकी, जैसे कि आप क्लिक करके यहाँ पर देख सकते हैं कि आपकी सब चीज़ें फुल हो। अगर आपकी रिंगटोन स्लो होगी तो कॉल वगैरह आएगी तो आवाज़ कम आएगी, और माइक्रोफोन की आवाज़ अगर कम होगी तो उससे आवाज़ कम आएगी। तो इस सब चीज़ों को आपको जो है फुल कर लेना होगा। ये देख सकते हैं, इन सब चीज़ों को फुल कर लेना होगा। अगर ये सब चीज़ें फुल होने के बाद भी आपके मोबाइल की आवाज़ नहीं आ रही तो आप सेटिंग में जाएंगे। सेटिंग में जाने के बाद आप नीचे स्क्रॉल करेंगे। नीचे स्क्रॉल करने के बाद अब आपको यहाँ पर दिख रहा होगा नोटिफिकेशन, उस पर क्लिक करेंगे। नोटिफिकेशन पे क्लिक करने के बाद अब आपको यहाँ दिख रहा होगा डू नॉट डिस्टर्ब, इस पर क्लिक करेंगे। और ऊपर अगर आपके मोबाइल में ये ऑन है, अगर ऊपर आपके मोबाइल में ये ऑन है तो इसे ऑफ कर दें। जैसे मेरे मोबाइल में ऑफ है, अगर आपके मोबाइल में ऑन है तो इसे ऑफ कर लेंगे सिंपली। जैसे देख सकते क्लिक करेंगे तो यहाँ पर लिख के आएगा। अगर आपके मोबाइल में ये जैसे ऑन होगा तो इसे सिंपली ऑफ कर लेंगे। क्लिक करेंगे और सिंपली ऑफ कर लेंगे। अगर ये सब सेटिंग आपके मोबाइल में ऑफ है और वॉल्यूम भी फुल है, तब भी आपके मोबाइल में आवाज़ नहीं आ रही, तो आप क्या कर सकते हैं। तो इसके लिए आपको जाना होगा सेटिंग में। सेटिंग पे क्लिक करेंगे और यहाँ पर नीचे आएंगे जनरल मैनेजमेंट में, इस पर क्लिक करेंगे। इस पर क्लिक करने के बाद अब आपको नीचे स्क्रॉल करेंगे, यहाँ पर आपको दिख सकता है रीसेट सेटिंग, सिंपली इस पर क्लिक करेंगे। रीसेट सेटिंग पे क्लिक करने के बाद अब यहाँ पर आपको और भी ऑप्शन खुल जाएंगे, देख सकते हैं रीसेट सेटिंग और रीसेट नेटवर्क सेटिंग, रीसेट वाईफाई एंड ब्लूटूथ और रीसेट, और नीचे देख सकते हैं फैक्ट्री डाटा रीसेट। इसको बिल्कुल ना कीजिए। अगर आपने ये फैक्ट्री डाटा रीसेट किया, इससे आपका मोबाइल पूरी तरीके से डाटा वगैरह सब चला जाएगा और पूरा तरीके से आपका मोबाइल नया हो जाएगा। लेकिन हमें ये नहीं करना, हमें ऊपर वाली करना है, सिंपल ये सेटिंग करना है रीसेट ऑल सेटिंग, इस पर क्लिक करेंगे। रीसेट ऑल सेटिंग पे क्लिक करने के बाद अब यहाँ पर आपको देख रहा है रीसेट सेटिंग। लेकिन अगर आपके मोबाइल में इस तरीके से सेटिंग यहाँ नहीं मिल रही तो सिंपली ऊपर आप सर्च करके भी ढूंढ सकते हैं। यहाँ सर्च करेंगे रीसेट सेटिंग। जब आप रीसेट सेटिंग पर सर्च करेंगे तो सिंपली ऊपर आपको आ जाएगा, ये देख सकते हैं रीसेट ऑल सेटिंग। सिंपली इस पर क्लिक करेंगे और इस पर क्लिक करने के बाद नीचे स्क्रॉल करेंगे और यहाँ देख सकते हैं रीसेट ऑल सेटिंग। लेकिन यहाँ याद रखें सिक्योरिटी सेटिंग और लैंग्वेज, अकाउंट, पर्सनल डाटा या सेटिंग एंड डाउनलोड, यानी कि जो आपके मोबाइल में सेटिंग आपने कर रखी होती है पहले से अपने हिसाब से, वो सेटिंग आपकी पूरी तरीके से चली जाएगी। जैसे आपने किसी को वाईफाई कनेक्ट कर रखा है, वो हॉटस्पॉट वगैरह, तो उसका जो कोड वगैरह आपने डाल रखा है वो चीज़ एक तरीके डिलीट हो जाएगी। जो नॉर्मली आपके मोबाइल की जो सेटिंग होती है पूरी तरीके से सेटिंग आपकी डिलीट हो जाएगी और जो आपके मोबाइल में सेटिंग पहले की तरीके थी वैसे हो जाएगी। क्या होता है कोई एरर आ जाता है या ऐप इंस्टॉल कर लेते हैं या सॉफ्टवेयर आपने अपडेट किया, इससे भी आपके मोबाइल की आवाज़ चली जाती है कभी कभी, और अचानक से आपके मोबाइल की आवाज़ चली जाती है। तो इस तरीके से आप वापस ला सकते हैं। मेरे मोबाइल में भी कभी कभी मोबाइल की आवाज़ अचानक चली जाती है, मैं सेटिंग रीसेट करता हूँ, इससे मेरे मोबाइल की आवाज़ आ जाती है। तो जैसे देख सकते हैं इससे कोई आपका डाटा लॉस नहीं होगा, यानी फ़ोटो, वीडियो वगैरह और अकाउंट में जो आपके नंबर वगैरह हैं वो सब सेफ रहेंगे, सेटिंग रीसेट होगी। और सिंपली यहाँ देख सकते हैं रीसेट सेटिंग, उस पर क्लिक करेंगे और यहाँ पर आपका मोबाइल का जो कोड वगैरह वो आपको डालना होगा। कोड डालने के बाद अब आपका यहाँ पर इस तरीके से सेटिंग खुल जाएगी। सिंपली आपको यहाँ रीसेट सेटिंग दिख रहा होगा, उस पर क्लिक करेंगे और आपका मोबाइल ऑफ होकर ऑन होगा और आपके मोबाइल की आवाज़ किसी एरर की वजह से चली गई है या सॉफ्टवेयर अपडेट किया या कुछ भी अगर एनीथिंग कुछ भी किसी वजह से भी आपकी मोबाइल की आवाज़ चली गई है तो सेटिंग रीसेट करने से आपके मोबाइल की आवाज़ पहले की तरीके वापस आ जाएगी। तो कमेंट करके ज़रूर बताएं कि आपके मोबाइल की आवाज़ आई कि नहीं आई।
कौन सेटिंग आपके मोबाइल में काम की। वीडियो अच्छी लगी लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें और कमेंट करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।